वो नहीं, हाँ। ये ओए, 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 देखो। अच्छा। ओ भाई, अब वो आ गई। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों हमारे ना एक मेहमान आया हो, तो उनके पास एक ना सफ़ेद मुर्गा था। आइए आपको दिखाता हूँ मैं। तो उसको मैंने अंदर केज के छोड़ा है। तो उन्होंने कहा कुछ दिन उन्होंने ठहरना था, उन्होंने कहा कि यहाँ छोड़े। तो हमारा जो मुर्गा है ना, इसके पास गया, ये जाली के अंदर से लड़ाई कर रहे थे। तो मैंने कहा आपके साथ भी शेयर करते, ये देखें, ये लड़ाई करने की कोशिश ये करते हैं। हमारे वाला माशाल्लाह बहुत तेज है, देखना वो मतलब कि आराम से खड़ा है, और ये वाला देख रहे हैं इसकी मतलब इसकी ला रहा पूरी है। कोशिश है हमारे वाले मुर्गे की कि मैं उसके साथ जाके लड़ाई करूँ। ये देखना, और वो देखें, वो देखें अब जाली को आप मारता है। देखते हैं कि ये हम अब ऐसे करेंगे, ये दरवाज़ा खोलेंगे और आपस में ये लड़ेंगे, क्या करेंगे आपको फुल रिएक्शन दिखाते हैं। तो वो इंशाल्लाह मज़ा आएगा आपको भी और हमें भी कि ये हम पहली दफ़ा हमारे ये ऐसे वाइट शैमो मेरे ख्याल में बोला था मुर्गे को। तो इनको भी हमने अभी नहीं रखा उधर, इंशाल्लाह इनको हम सुबह छोड़ दोस्तों देंगे। दोस्तों वो देखो, वो नहीं, हाँ। ये ओए देखो, ओए ओए ओए, ओ अच्छा भाई। वो देखो अब उसको पता। ओए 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 भाई, ओ भाई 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 भाई, अब वो आ गया जी, आ गया आ गया आ गया। बस बस वो उसको वो पता। वो हमारा वाला मुर्गा उधर बिजी था, तो इसने कहा मैं दाल लगा लेता हूँ। बेचारा भाई, इंशाल्लाह टेंशन ना ले, तेरे लिए ये सरप्राइज आया है, तेरे लिए क्यों खास करके। वो देख लो, अब आराम करके पता है आगे, उनको पता वो है इसको पता है कि इसके पास आ गया। अब ये पाँच उससे दूर आ गया कि इसको पता है कि यार मैं अपनी बेगम को पहले बचा लूँ, उसके साथ लड़ाई फिर कर लूँगा। तो अब इसको ना थोड़ा सा फिर वो देखो अब होता है ना, वो कितना मंडला रहा है ऐसे ऐसे भाई, बाहर आने की कोशिश कर रहा है। और ये डक्स है ना, इनको भी बेचैनी लगी हुई इधर आने की, इनको जो कि खाना भी हमने नहीं डाला। तो गोंजल जो कि है माशाल्लाह वो भी अपनी मस्तियों में है, तो ये फिर उधर जा रहा है। मैं तो कहता हूँ दरवाज़ा वो देखो भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह। सबसे पहले तो आप सब प्यारे दोस्तों से मैं माफ़ रखा हूँ, सॉरी इस बात की कि जो कि व्लॉग है अंदर से मेरे से किसी गलती की वजह से कट हो गया, डिलीट हो गया। तो इस जो कि दोनों मुर्गों को हम माशाल्लाह बाहर लाए थे। देखें आप तस्वीर पिक्चर से अंदाज़ा लगाएं कि कितनी माशाल्लाह इन्होंने मस्ती की होगी। हमारे वाला मुर्गा तो माशाल्लाह कुछ ज़्यादा पुरजोश में था। जो सही बात है वही मैं आपको बताता हूँ। तो वीडियो जो कि है 9 से 10 मिनट की बनी थी। मुझे बहुत ज़्यादा दुख है कि ये जो अंदर से किसी गलती की वजह से व्लॉग अंदर से मेरे से कट हो गया। तो चलते हैं आगे, परिंदों को खाना वगैरह डालते हैं। तो हम कल छोटे डग्गू को पहले खिला लें, माशा देखें आराम से खा रहे हैं, रैबिट भी आ रहे हैं। जल्दी फटाफट खा लो भाई, फिर उनको डालेंगे। समझदार माशाल्लाह, पुराने वाला बदकू बड़ा इधर आ गया। कहता भाई शुक्र है हम काफ़ी एक जगह और दो जगह दो। तो ये हमारा सिल्वरी वाइट मुर्गा था, जो मेहमानों की तरफ से था। हमारे जो में ये वाइट सिल्वर मुर्गा पहली दफ़ा आया था, तो उसका और हमारे मुर्गा का आपको रिएक्शन, उनका मीटअप, उनका वेलकम आपको दिखाया। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।